वेलकम टू हेल्दी हो। मैं डॉक्टर राहुल वर्मा, मैं बाल रोग विशेषज्ञ हूँ, चाइल्ड स्पेशलिस्ट। आज हम बात करेंगे बढ़ते हुए पोल्यूशन से कैसे बच्चों को का देखभाल किया जाए, क्या क्या चीज़ें हमें पता होनी चाहिए जिससे हमें नहीं घबराना है, क्या करना है। एक जो पहली चीज़ मैं हमेशा अपने पेरेंट्स को हमेशा कहता हूँ बच्चों के, कि एक चीज़ समझना है, खांसी से घबराना नहीं है। खांसी एक तरह का प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। खांसी का काम होता है हमारे शरीर को बचाने का, कि आसपास कोई भी वायरस है, कोई भी डस्ट पार्टिकल है, कोई भी एलर्जी वाली चीज़ें, वो सारे इनहेल होकर सांस के थ्रू फेफड़ों में ना चले जाएं, बच्चे को निमोनिया से ऐसी चीज़ें ना हो जाएं, तो बॉडी क्या करती है, उसे कफ करके बाहर निकालने की कोशिश करती है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल है कि कहीं आप ट्रक के पीछे खड़े हो, एकदम से धुआं आया तो आपको भी खांसी का धसका उठेगा। 2-4 बार आप खांसेंगे, जैसे ही आप थोड़ा बाहर जाएंगे, फ्रेश एयर में होगी, खांसी रुक जाएगी। तो हमें खांसी को दबाना नहीं है। खांसी एक तरह का प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। आपको जो देखना है वो देखना है कोई खतरे के लक्षण तो नहीं आ रहे, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चे की सांस तो नहीं फूल रही, बच्चा गहरी और लंबी सांस ले रहा है, खाना पीना बिल्कुल ज़ीरो हो गया है कि बच्चा एक घूंट पानी पीने को भी तैयार नहीं है, या फिर दिन में 3 से 4 बार भी बच्चा सुसु नहीं कर रहा, या फिर बच्चा बिल्कुल बेहोश सा हो रहा है। तो ये 4-5 खतरे के लक्षण आ रहे हैं खांसी के साथ, तब तो तुरंत आपको हॉस्पिटल में या तुरंत जो भी आपके नियर बाय डॉक्टर हैं वो दिखाना है। दूसरा चीज़ है, बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ ये दिक्कत होती है कि बच्चे अपना बलगम निकाल नहीं पाते। आप और हम तो क्या है, गहरी सांस लेके सारा स्पिट आउट कर देते हैं, थूक देते हैं, बच्चे वो कर नहीं पाते। इसलिए हल्का भी खांसी बुखार स्टार्ट होगा वायरल इन्फेक्शन में, तो उसको ठीक होने में ज़्यादा समय लगेगा, वो इतनी जल्दी ठीक नहीं। हमारा तो 4-5 दिन में ठीक होता है, बच्चों के 2-2 हफ्ते भी लग सकते हैं। तो आपको जो मेन चीज़ देखनी है कि बच्चा खुद अपनी खांसी से कितना परेशान है। एक तो एज अ पेरेंट्स आप उसे खांसते हुए देख के परेशान हो रहे हो, एक वो खुद अपनी खांसी से कितना परेशान है। अगर वो 1-2 बार खांसता है, फिर कुछ करने में लगा है, खेल कूद रहा है, एक्टिविटी उसकी नॉर्मल है, तो नहीं घबराना है। एक न्यूट्रल पर्सन की तरफ साइड से खड़े होकर देखिए कि वो क्या कर रहा है। अगर वो दिन भर एक्टिव है, प्लेफुल है, पर बीच में खांसी का धसका उठता है, फिर कुछ करता रहता है, तो प्रैक्टिकली बताया जाए तो इतने ख़राब इन्वायरमेंट में, जहाँ पे WHO या बहुत सारी सोसाइटी कहते हैं सांस नहीं लेनी चाहिए, अगर आप वहाँ सांस ले रहे हो तो पूरी तरह से नॉर्मलाइज करना छोटे बच्चों को प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। सो हमें यही देखना है कि कोई दवाई हम दे रहे हैं उसे कितने फ़ायदे हैं, कितने नुकसान हैं। तो अननेसेसरी बहुत ज़्यादा कफ सिरप्स और उनके चक्कर में नहीं पड़ना। आप अपना होम रेमेडी से फोकस कीजिए, डॉक्टर से सलाह लीजिए। अगर सांस फूल रही है, कुछ और है, तो कुछ और हेल्प करनी है, उसके बारे में डॉक्टर आपको ज़्यादा बेटर गाइड कर पाएंगे। और हेल्दी जानकारी के लिए लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। हेल्थी हो।